press the bell icon on the YouTube app to never miss a video from News Laundry. There's news, there's sense, and there's nuisance. This show is all about that last bit. It's a happy new year, people. Hopefully, it'll remain one, at least news channel-wise. Because for one, it's going to be really tough to beat 2019. There was action. There was drama. I am appalled. P.R. Prasad Gowda on the news hour tonight says... Friendships were made. Trends were set. Okay, can I just read a message out here, right? How do I do this? Okay, it's really tough. There was bhakti. ऐसे AK-47 होता है, ऐसे ही मैंने रखा कि AS-379 की जो मिसाइल है, अमित शाह 370. And there was शक्ति. And there was, I really don't know how to categorize this one. Bharat Mata ki Jai. To quote the immortal lines from RSS. So much hua hai, kitna kiya hai, aur kya bacha hai. You guessed it right. It's that time of the year. अरे भैया कुछ बाकी नहीं रहा है कुछ छोड़ा ही नहीं इन्होंने Well hello Akash aren't you a ray of sunshine Akash Banerjee ladies and gentlemen अरे मनीषा you know थोड़ा थोड़ा सा वो जो residual anchor था इतने सालों का वो कभी न कभी अंदर से बाहर आ ही जाता है मेरे It's complicated you will not understand Akash you've been a news anchor for a while in your previous avatar Tell us how you feel when you see your ex-clan go all rowdy Rathore on us on air. Yeah, I feel like banging my head. But, if the original rowdy can become a journalist and ask about mangoes, then why can't journalists turn into rowdy Rathores? Yes, and to recognize all these quirks and mannerisms, histrionics that our beloved newswalas shower on us every day, we are proudly back with the second edition of the prestigious Ramnath Roenka Award. अब आप बोलोगे ये रामनाथ रोइंका कहां से आ गए अरे यार देखो एवरी ईयर रामनाथ गोइंका अवार्ड्स रिकॉग्नाइजेस द बेस्ट इन जर्नलिज्म तो हमने सोचा जो वर्स्ट इन द डिमिस्ट है उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन क्यों हो लाइक मोदी जी रिवॉर्ड्स द वर्स्ट ऑन ट्विटर विद अ फॉलो वी आर हियर टू रिकॉग्नाइज एंड रिवॉर्ड द वर्स्ट इन जर्नलिज्म इन 2019 प्रेजेंटिंग द फर्स्ट कैटेगरी ट्रेजेडी क्वीन अवार्ड हर साल ये हम अपनी जर्नलिज्म से रुलाती हैं इस साल वो खुद रो गई दिस अवार्ड गोस टू नन अदर देन रूबिका लियाकत और हम क्या कर रहे हैं एग्जैक्टली रूबिका हम भी आपसे पूछना चाहते हैं तुम लोग ये क्या कर रहे हो जर्नलिज्म के साथ और आप लोग प्रज्ञा ठाकुर पर लड़ेंगे मंदिर और मस्जिद पर लड़ेंगे रूबिका प्लीज इस साल मंदिर मस्जिद हिंदू मुसलमान के डिबेट से थोड़ा ऊपर उड़ जाना और हमें भी कम रुलाना Next award, the Sunny Deol War Memorial Award. And this one obviously goes to Rahul Kavar for his war strategy. So, I want to take you through option number one. This involves taking artillery guns up the hills, removing them from the vehicles on which they are moved around, putting them in pistol gun position, pounding Pakistani force. So, think for a moment. You're taking the guns up the mountains. You can take them via mule. You can have them sent to the extent possible by a helicopter, ferry them post. But you take the guns to as close as your border post on the LOC. You are now looking over Pakistan and you fire on Pakistan. Makasam, now you're looking at Pakistan. Now you can fire at Pakistan. Modi ji ne aise hawai jahaj bhej diye surgical strike karwane ke liye. Rahul Kawal ki baat sun lete. Saste mein kaam ho jata. Simple. Next up, Best Costume Award, obviously Deepak Chaurasia. इस पे तो कोई कंपटीशन ही नहीं था। आखिर मैं इन कपड़ों में क्यों हूँ? मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि चांद पर जब पहला आदमी बस्ती बनाने के लिए उतरेगा, तो कैसा माहौल होगा? Why? Next up, the Jashn-e-Fekta Ubharta Shayar Award. This award goes to Rajat Sharma of India TV for his
reciting of some very thakela WhatsApp poetry to Adarniya Modi ji. घर में घुसकर मारा है, कब्र तुम्हारी खोदी है, दिल्ली की गद्दी पर बैठा बाप तुम्हारा मोदी है. मारी डालोगे, मारी डालोगे, मारी डालोगे, मारी डालोगे. किसी चार लाइनें लिख के मुझे भेजी है. देश की उम्मीदों का नाम है मोदी और दुश्मनों की मौत का पैगाम है मोदी. चोर कांपे, चमचे कांपे, चोर कांपे, चमचे कांपे, कांपे हर गद्दार. देश का बच्चा बच्चा बोल रहा है, मैं भी चौकीदार. जिंदगी बहुत कुछ सिखाती है, कभी हंसाती है, कभी रुलाती है, पर जो देश के लिए जिंदगी खपाते हैं, दुनिया उनके सामने सिर झुकाती है. इसको सुनने के बाद मेरे अंदर का मरा हुआ शायर भी जग चुका है. अर्ज करना चाहूंगा, इरशाद, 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 ध्यान से सुनिएगा, बोलिए. अर्ज किया है, क्या कर दी आपने जर्नलिज्म की हालत, क्या कर दी आपने जर्नलिज्म की हालत. वाह वाह, डेप्थ देखिए इसमें. क्या कर दी आपने जर्नलिज्म की हालत, कभी तो सच बोल दो, कभी तो सच बोल दो, तब तक करते रहोगे आपकी अदालत. वाह, छोड़ दिया पीछे नॉर्थ कोरिया को इंडिया टीवी न्यूज ने. नेक्स्ट अप, द बेस्ट कर सेवक अवार्ड. एक धक्का और दो, टीवी जर्नलिज्म को तोड़ दो. भगवान राम मर्यादा पुरुषोत्तम होने के साथ साथ बहुत धैर्यवान भी थे. 14 वर्ष के वनवास के दौरान उन्होंने कभी भी अपना धैर्य नहीं खोया. लेकिन धैर्य का अर्थ ये नहीं होता कि आप किसी काम को अनिश्चित काल के लिए टालते रहें. आपने देखा होगा मीडिया में भी जो डिबेट्स होते हैं आजकल लगातार, वो भी धार्मिक आधार पर ही होते हैं. लेकिन जी न्यूज की जो सोच है वो अलग है. हम आपसे आज ये चाहते हैं कि आप श्री राम को वैज्ञानिक रूप से भी देखने की कोशिश कीजिए और श्री राम के बारे में आप उन्हें एक धर्म से ना जोड़कर ये मानकर चलिए कि श्री राम भारत के डीएनए में बसे हुए हैं. और इसलिए आज हम आपको भगवान राम के इतिहास से जुड़े कुछ वैज्ञानिक तथ्य भी दिखाना चाहते हैं. हमारे देश में बहुत सारे लोग राम के अस्तित्व और उनसे जुड़े इतिहास पर भी सवाल उठाते आए हैं. ये लोग भगवान राम को काल्पनिक पात्र कहते हैं और इन्हें रामायण में कही गई बातों पर भी विश्वास नहीं है. इसलिए आज हम भगवान राम से जुड़ी आस्था को विज्ञान और तथ्यों की कसौटी पर परखने की कोशिश करेंगे. भैया राम मंदिर टेंपल ट्रस्ट में सुधीर भाई का ऑनररी सीट तो पक्का है, बस मस्जिद नहीं तोड़ा इन्होंने, बाकी सारा काम किया है. मतलब जो हो सका लौंडे से पूरा एकदम फुल टू फोर से किया. नेक्स्ट अप, मैकडाउल्स नंबर 1 यारी अवार्ड. हु एल्स बट बाबा रामदेव एंड अर्णब गोस्वामी. ताकत ऐसे होनी चाहिए, देखो ऐसे. बहुत अच्छा है. अरे आप में ताकत तो है, ताकत तो अच्छी है भाई. आप चीटिंग कर रहे हैं. तुम्हें इसका बताया हमारे अर्णब भाई बड़े स्ट्रॉन्ग है, पंगा बता देना. कितना खिल खिला रहे दोनों. व्हाट अ पेयर हैं. अगला अवार्ड पेश करते हैं, मैं रहूं या ना रहूं अवार्ड. यू सी, इन द करंट क्लाइमेट द गवर्नमेंट इज डूइंग एवरीथिंग दैट दे कैन टू कंट्रोल द नैरेटिव एंड द मीडिया. मोदी जी इज नॉट गिवन अ सिंगल प्रेस कॉन्फ्रेंस टिल डेट. बाकी देशों में अगर ऐसा होता तो प्रेस धरने पे आ चुकी होती कि प्रेस कॉन्फ्रेंस दो. बट इन इंडिया वी हैव एंकर्स एंड रिपोर्टर्स लाइक चुलबुल चौबे. आए, I'd love a press conference and I'd love to have an opportunity of asking 10 questions to the Prime Minister. But the truth is that Narendra Modi, for his own benefit, which suits him politically, he has created a new paradigm of communicating directly with the people of India. In a democracy, what matters most is whether people are listening to you and whether people are willing to trust the comments which are being made by a leader with और विदाउट द मीडिया. अरे भैया बीसी, क्या बातें कर रहे हो तुम. डायरेक्ट बातें करोगे, मीडिया की जरूरत नहीं तो तुम चैनल खोल के क्यों बैठे हो. बंद करो अपना चैनल. नहीं सॉरी, फिर चीयर लीडिंग कौन करेगा, कौन करेगा. Speaking of irrelevance, the award for the most faltu questions of the year goes to Navika Kumar, mostly because she spent the entire year questioning the opposition. Will Rahul Gandhi answer the question? Ladies and gentlemen, the biggest question tonight to the opposition. To my legitimate question, is there any truth to their claims or are they just trying to malign India for their satta, their power? Is opposition misleading the nation on NRC ka sach? Minority rights matter more for this lobby and opposition. Why is the opposition against the idea of one India? In this kind of a scenario, why is the opposition targeting their own Prime Minister Narendra Modi while believing President Donald Trump?
इतने सवाल पूछे नाविका ने, इतने सवाल पूछे नहीं, शी इज वेरी इंपॉर्टेंट टू जर्नलिज्म, ऐसी बात नहीं है, शी इज वेरी इंपॉर्टेंट, जस्ट लाइक राहुल गांधी इज इंपॉर्टेंट टू द ऑपोजिशन. कॉन्ट्रीब्यूशन है थोड़ा नेगेटिव में. नेक्स्ट अप, बेस्ट एंकर इन अ विलन रोल. Gundi number 1 award goes to Anjana Om Kashyap for barging into a hospital, heckling a poor doctor going about his work. मैं माइक नहीं ऑन करती साहब, आप मुड़ के नहीं देखते घंटे तक. क्या बात कर रहे हो आप चुपचाप उधर देख रहे हैं ना, आपकी नर्सेस उसकी सुध ले रही है, कोई सुध नहीं ले रहा. बच्चा यहाँ पर है, लेके आ रहा है, कोई इंस्ट्रक्ट करने के लिए नहीं. अगर आपके पास हॉस्पिटल में जगह नहीं है तो आप दूसरे वार्ड में पहले भी तो भेज सकते हैं. डॉक्टर साहब कहाँ जा रहे हैं आप क्या कीजिएगा आप लोग, कोई इंतजाम. अभी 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 मुख्यमंत्री गए ना यहाँ से. जी बताइए, तब ये हालत है. क्रिंज. I don't think I saw anything worse than that in 2019. Except maybe this. अबे इसको कौन सा अवार्ड दे हैं? अबे मतलब हद होती है यार चाटुकारिता की. चलो ओवरऑल चाटुकारिता अवार्ड टू जी न्यूज. हाँ yes, ठीक है, that sounds good. Next up, the All Is Well Award. Goes to Ajit Doval, huh? Because to he's having. लेकिन एक बात बताओ, एक बार बार अजीत डोवाल को क्यों दे रहे हैं हम लोग? He's not a journalist. अजीत डोवाल is not a journalist, but he is the editor in chief. Got that? He's the one calling the shots. हम आपको कश्मीर की असली तस्वीर दिखाते हैं. हम आपको कश्मीर की नई सुबह दिखाते हैं. ये तस्वीर कश्मीर के शोपिया की है. नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर NSA अजीत डोवाल यहाँ मौजूद है. सरकार के फैसले से आम कश्मीरी काफी खुश है. आम कश्मीरी कितने खुश हैं? अरे इमोशनल हो गया मैं तो. सो हैप्पी दे आर आर वन इमेज ऑफ अजीत डोवाल ईटिंग बिरयानी मींस एंटायर कश्मीर इज हैप्पी. ये होता है असली जर्नलिज्म एंड असली नैरेटिव बिल्डिंग. कोई सीखे तो 007 से. कौन है ये? ये अजीत डोवाल है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर NSA अजीत डोवाल. कश्मीरी आवाम के साथ, वहाँ के कुछ बाशिंदों के साथ खाना खा रहे हैं. खुली सड़क पर कश्मीरियों के साथ बिरयानी का लुत्फ उठा रहे NSA अजीत डोवाल की ये तस्वीर जिस जगह की है उसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे. In fact, he's eating biryani with them. शोपिया में इंडियन जेम्स बॉन्ड डोवाल को अपने बीच पाकर कश्मीरी लोग भी खुश दिखे. लेकिन आम लोगों के साथ सड़क पर वो दिखाई दे रहे हैं, उनके साथ खाना खाते हुए दिखाई दे रहे हैं. यानी कोशिश पूरी है कि आम लोगों का दिल जीता जाए. अजीत डोवाल की कश्मीर के लोगों से मिलने की तस्वीरें नए भारत की तस्वीर है. नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवाल ब्रेक्स ब्रेड इन शोपिया. कश्मीर वेलकम्स चेंज आफ्टर 370. इससे यह पता चलता है कि कश्मीर में हालात अब सामान्य हो रहे हैं. बिरयानी खाओ सब भूल जाओ हैं. अच्छा चलो, टाइम फॉर द नेक्स्ट अवार्ड. अबे इसको लेके जाओ. नहीं मैं सच्ची बता रहा हूँ, ये अवार्ड का नाम है ना. अवार्ड का नाम है, इट गोज टू पायल रोहतगी. विच जीनियस इन न्यूज 18 थॉट यू शुड बी ब्रॉट ऑन एज अ गेस्ट. RSS का फुल फॉर्म है राष्ट्र स्वयं सेवक संविधान. जी संघ, राष्ट्र स्वयं सेवक संघ, संगठन. अरे यार इसको लेके जा यार, इसको लेके जा. अबे व्हाट नेक्स्ट? हां यू विल से पूना वाला ब्रदर्स विल बिकम पॉलिटिकल एनालिस्ट ऑन टेलीविजन नाउ. हां आकाश, एक्चुअली दे आर ऑलरेडी पॉलिटिकल एनालिस्ट ऑन टेलीविजन. इट्स हैपनिंग एज वी स्पीक. नेक्स्ट अप, द माय डियर फ्रेंड अवार्ड फॉर प्रमोटिंग एनमिटी. माय डियर फ्रेंड? अरे डियर फ्रेंड ने तो इससे ज्यादा तो किसी ने जर्नलिज्म ना गिराई हो और इससे ज्यादा गाली किसी ने नहीं खाई है. लाइक लिटरली ऑन टीवी. क्वाइट लिटरली. तो सिर्फ या तो आप इस्लाम धर्म में शामिल होंगे नहीं तो आपका गुजारा नहीं है. निशांत वर्मा, इनके लिए इंसाफ की ये लड़ाई है. लेकिन आखिर मोदी राज में क्या मुस्लिम डरा हुआ है या फिर डराया जा रहा है? आज का विषय सुबुई खान, मोदी और मुसलमान, और फिर हिंदू राष्ट्र पर ये सबसे बड़ी परिचर्चा. सबसे बड़ी चर्चा, इसको मैं बहस नहीं बोल रहा. चानवे करोड़ जनसंख्या आपकी, सरकार भी आपकी, तो फिर काहे अनुमानतरी से सड़क पर ही हो रही, तो सब कुछ आप ही कह रहे हैं. एंड फाइनली द बिग अवार्ड, द लास्ट अवार्ड, एक अकेला इस शहर में अवार्ड, एक अकेला आदमी है इस शहर में जो राम मंदिर की बात नहीं करता, जो हिंदू मुसलमान की बात नहीं करता है. वो बात क्या करता है? इकोनॉमी की, अनएम्प्लॉयमेंट की. कैसा है ये इंसान, कैसा दिखता है, क्यों करता है, क्यों करता है? एक अकेला इस शहर में, रात में और दोपहर में, साबूदाना ढूंढता है, आशियाना ढूंढता है.
अब सूखे से जूझ रहे बुंदेलखंड की एक कहानी दिखाते हैं। 10 साल 40 साल से कम उम्र के लोगों में हार्ट अटैक 22% बढ़ गया। चाहे आप इन्हें विकलांग कहें या दिव्यांग, उससे इनकी परेशानी कम नहीं हो रही है। प्रदूषण के मामले में फोकस दिल्ली पर है, मगर भारत के बाकी शहर भी कचरे के ढेर से ढकने लगे हैं। नालियों की सफाई पर खर्च हुए करोड़ों रुपए कहां गए किसी को पता नहीं। 45 दिनों से ये छात्र देहरादून में धरना दे रहे हैं। ये इतने अमीर नहीं है कि 2.25 लाख फीस दे दें, इसलिए आप फीस वृद्धि के सवाल पर मजाक न उड़ाएं, क्योंकि जेएनयू के छात्र विरोध कर रहे हैं इसलिए। नमस्कार, मैं रविश कुमार। न्यूज देखना अब टिकटॉक देखने जैसा हो गया। पूरा समाज और सिस्टम अपना कैरिकेचर बन गया है, यानी खुद का मजाक। And that brings us to the end of our second edition of the Ramnath Roenka Awards. Akash, do you think next year हमें ये नहीं करना पड़ेगा? Because things will become much better. हाँ हाँ, इतना better हो जाएगा कि हम और रोएंगे और लोगों को भी रुलाएंगे. So, ladies and gentlemen, we will be back with the third edition of the Ramnath Roenka Awards, because this award function is only growing. और इतने सारे award categories समझ में नहीं आता किसको लगाएं किसको नहीं लगाएं. तो जिन्हें हम miss कर गए, जो इतने घटिया हैं, जो इस award में भी fit नहीं आ पाए, उनके लिए sorry. And you can send us your suggestions. हाँ. You can tell us in your comments कि किसको क्या award मिलना चाहिए था जो हमने miss कर दिया. सजेशंस है नीचे और सब्सक्राइब बटन भी नीचे है, जरा सब्सक्राइब करिए न्यूज़ लॉन्ड्री को एंड पे टू कीप न्यूज़ फ्री। यस गाइस, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट इन ऑल दिस एटमॉस्फेयर ऑफ मिस इंफॉर्मेशन ऑफ बेसिकली नौटंकी ऑन न्यूज़, देयर आर सम फ्यू गुड पीपल हु आर गिविंग यू इंफॉर्मेशन लाइक दिस गाय टू। सो गो टू देशभक्त, सब्सक्राइब टू द चैनल, गो ऑन पेट्रियन, कंट्रीब्यूट टू इट एंड स्टे मैड, दैट्स द ओनली वे। Yeah!